हेलो माय यूट्यूब फैमिली, खुदावन का फजल आप सब पर हो। आज हम बनाएंगे चिकन चने। चिकन चने बनाने के लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत होगी। चिकन, चने, अदरक, पुदीना, धनिया, अदरक लहसुन का पेस्ट, दालचीनी, इलायची, टमाटर, दही, ऑयल, मसाला जार। ऑयल डालेंगे, प्याज डालेंगे, चिकन, अदरक लहसुन का पेस्ट, तेज़पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, जीरा डालेंगे, काली मिर्च, जीरा, खुश्क धनिया, हल्दी, लाल मिर्च आधा चम्मच, नमक आधा चम्मच, अब इसे कवर कर देंगे। गरम मसाला 1 चम्मच,
लाल मिर्च हमने कम डाली है, काली डालनी है, गरम मसाला डालना है, अभी ग्रीन चिली डालनी है, ये भी कटे हुए डालेंगे ग्रीन। दही डालेंगे अब, 2 चम्मच बड़े दही डालना, बड़ी इलायची मिर्च डालेंगे, साबुत ही डालेंगे। अब हम चने डालेंगे, चने का पानी भी साथ ही डाल दें। अब ये गरम मसाला, पिसी हुई इलायची, काली मिर्च डाल देंगे साथ ही, इसका थोड़ा सा कलर आ जाएगा चनों पर। अब इसे कवर कर देंगे 5 मिनट के लिए। ये पुदीना डालेंगे, थोड़ा धनिया साथ ही डाल देंगे। ये थोड़े से चने हमने मैश करके इसमें डालेंगे। थोड़ा ऑयल कम लग रहा है, थोड़ा और डाल रहे हैं, इसमें ज़्यादा होता है। एक कटोरी लग गई इसमें ऑयल की। चिकन चने हमारे तैयार हैं, अब इसे हम डिश में निकालेंगे। चिकन चने हमारे तैयार हैं, लाइक करना, शेयर करना, थैंक यू।